हैं नीचे जाने के भी उसमें दिखाते हैं आपको बाद में। ये देखिए हमारे भाई लोग आगे से उतर रहे हैं, आपको नज़ारा दिखाते हैं नीचे जाने के बाद में। इस तरह खाई है, खतरा बहुत है, बहुत रिस्क के साथ नीचे जा रहे हैं। आगे चल रहे हैं हमारा कृष्णा भाई। कृष्णा हेलो बोल। चलो चलो आगे देख चलो। हाँ हाँ नज़ारा तो एकदम गजब है। और पहली बार आ रहे हैं, नीचे जाने के बाद पता चलेगा व्यू कैसे है। चलिए आगे जाकर के दिखाते हैं। हाँ हाँ लोग गाइस, तो हम लोग घूमने आए हैं गया का एक नज़ारा देखिए। यहाँ से नज़दीक जाएंगे तो पता चलेगा कैसे है। अरे टाइगर पॉइंट फैल है जैसे लग रहा है, नीचे जाकर देखते हैं क्या है आगे। वाह एकदम मौसम लग रहा है एकदम। बहुत झाड़ी सब है, इसका सामना करते हुए आगे चल रहे हैं हम लोग। ये हमारे सुदर्शन भाई जो कि हमको दिखाने के लिए लाए हैं। चलिए चलिए पार हो जाएंगे। ओह खतरा बहुत है ने। ये जगह उतना फेमस तो नहीं है, लेकिन देखने के बाद में पता चलेगा कि कितना अच्छा जगह है। हमको लग रहा है टाइगर पॉइंट से भी अच्छा ही सीन लग रहा है एकदम। देखिए देखिए भाई ऊटी। वाह इतना ऊपर से है, नीचे जाएंगे तो दिखेगा यहाँ का पूरा सीन। वाह हमारे कृष्णा भाई आगे चलते हुए। इतना जगह जंगल झाड़ है, इससे पार करके जा रहे हैं इस सीन को देखने के लिए। इस सीन सिर्फ दिखाएंगे अपने ब्लॉगर भाई तेरी। इतना जगह को पार करके जा रहे हैं, देखिए नज़ारा तो खूबसूरत। तेरी ये सब कांटा, फिर भी हम लोग दिखाने जा रहे हैं। वाटरफॉल कुछ भी नहीं है यहाँ को देख करके, अब नीचे जाने से पता चलेगा। देखिए अब दिखाते हैं। वाह व्यू तो एकदम मौसम लग रहा है, और थोड़ा थोड़ा बारिश भी हो रहा है। देखिए ऐसे बारिश के मौसम में हम लोग ए कृष्णा आराम से चलना है। चलो हाँ ए कृष्णा आराम से चलना, पानी में कोई जल्दबाजी नहीं है। हम जा पाएंगे कि नहीं कृष्णा, हम जा पाएंगे कि नहीं। रुक रुक रुक, यहाँ से नीचे चलो ना, चलो आगे पार। पूरा डूब गया, इतना पेंट पूरा भीग जाएगा रे। ओहो हमको तो एकदम डर लग रहा है देखिए। भला ही गिर जाए लेकिन ब्लॉग बनाना नहीं छोड़ेंगे। मेरा 1 मिनट मोबाइल पकड़ दोगे। पकड़ देंगे यहाँ पास खुला।
वाह, ऐसे में पार हो रहे हैं हम लोग। देखिए गाइस, नज़ारा तो गजब है एकदम। दिखाते हैं। वाह, क्या औसम है। नज़दीक से दिखाते हैं आप लोग को, फिर पता चलेगा क्या है। चलो। वाह, कोहरा जैसे पूरा उड़ रहा है। देखिए, अरे स्लीप होगा उसमें, स्लीप होगा उसमें। आराम से, आराम से। उधर से नहीं है जगह। ए कृष्णा, गिरेगा उसमें मत जा, स्लिप हो जाएगा। हाँ, इसमें जा रहे हैं, स्लिप हो जाएगा तो। ये बाप रे, इतना देखना, स्लिप होगा इसमें कितना। वाह, जगह तो एकदम है, लेकिन एकदम खतरा खतरा जगह से पार हो रहे हैं। देखते, अब आगे जाने के बाद में दिखाते हैं। वाह, लग तो रहा है एकदम मौसम। जा रहे, जा रहे। ओ, नज़ारा खतरनाक है। अब जाते हैं। तो फाइनली गाइस, हम लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पर, यहाँ का नज़ारा देखने के लिए। वाह, हमारे सुदर्शन भाई देखिए, हाय बोल दीजिए। वाह वाह, क्या सुकून है। देखिए, वो हमारा कृष्णा भाई, सुदर्शन भाई। हम भी जाके देखते हैं, कोशिश करते हैं। आगे जाने के बाद में क्या है, इससे स्लिप हो रहा है, स्लिप वाला पत्थर है भाई। वो नज़ारा क्या है, वाह, क्या चीज भाई। हम भी जाते हैं फाइनली गाइस। हम चढ़ नहीं पा रहे हैं, लेकिन कोशिश करते हैं। वाह, क्या नज़ारा देखिए। वो इतना ऊपर से भी थे एकदम। देखिए गाइस, सब दिखाते हैं।